Hello students. Welcome back to EasyPC English class. आज हम इंग्लिश रीडिंग की सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ सीखेंगे, हमारे 5 वॉवल्स ई, आई, ओ और यू के प्योर शॉर्ट साउंड्स। और आज हम सिर्फ वर्ड्स नहीं पढ़ेंगे, बल्कि उनके साउंड्स को ध्यान से सुनकर रिपीट करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आता है शॉर्ट अ, इसका साउंड होता है मिया बाद 2-3 बार रिपीट कीजिए। एप्पल ए एप्पल। बैग, इसमें बीच में साउंड है ए बैग। जैम ए जैम। देखा आपने, सब में का साउंड आ रहा है। अब आते हैं शॉर्टी पार, इसका साउंड होता है छोटा ए। मिया साथ बोलिए। एव ए एग। लेग ए लेग। नेट ए नेट। बिल्कुल आसान। शॉर्टी बोलता है ए। अगला है आई, इसका साउंड बिल्कुल छोटा और झटके से निकलता है ई। चलिए प्रैक्टिस करते हैं। इंक ए इंक। सिप ए सिप। लिप ए लिप। इन्हें लंबा नहीं खींचना, बस झटके से बोलना है ए लिप। अब देखते हैं ओ का साउंड, जो ओ नहीं बल्कि ओ होता है। मिया साथ रुक रुक कर बोलिए। ऑरेंज ओ ऑरेंज। फॉक्स ओ फॉक्स। लॉग ओ लॉग। परफेक्ट। मुंह थोड़ा खोल कर बोलना है ओ फॉक्स। और हमारा आखिरी वॉवल है शॉर्ट यू, इसका साउंड उ नहीं बल्कि होता है। चलिए मिया बात बोलिए। अम्ब्रेला आ अम्ब्रेला। कप आ कप। सन आ सन। कप और सन के बीच में हमने बोला यू यानी अ। तो बच्चों, था ना ये सारे शॉर्ट साउंड्स और उनकी प्रैक्टिस एकदम इजी पीसी। अब आप इस वीडियो को दोबारा चलाकर इन साउंड्स को बार बार रिपीट कीजिए। ऐसे हाई मज़ेदार तरीके से पढ़ने के लिए हमारे चैनल इजी पीसी इंग्लिश क्लास को अभी सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। और हाँ, डेली शॉर्ट ट्रिक्स के लिए हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो करना ना भूलें। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय।